तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। वैसे तो मैं इसे विनेगर, चिली और सोया सॉस के साथ खाता हूँ। गर्म है पर टेस्टी है। इसका टेक्सचर बहुत ही कमाल का है। सिर्फ टेक्सचर ही नहीं, इसका स्वाद भी लाजवाब है। ये तो कमाल का बना है। ये क्रिस्पी है और मीट भी बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे और चाहिए। ये क्रिस्पी है और फिलिंग बहुत अच्छी लग रही है। मुझे और चाहिए। मुझे पता था तुम ऐसा ही कहोगे, इसलिए मैंने और बनाने शुरू भी कर दिए। बस थोड़ी देर रुको, तैयार होने ही वाले हैं। ठीक है, तो फिर अब मैं भी टेस्ट करके देखता हूँ। ग्योजा और बियर साथ में मस्त लगते हैं।